इसका नाम बैंक में खड़े हैं और इसके साथ देख रहे हैं कि और मरम्मत के लिए कुछ लोग बुलाए गए हैं लेकिन इसको तो अवेलेबल नहीं है, तो हमें उनको ऑफर किया है कि मरम्मत के लिए हमारी दुकान आ सकते हैं। तो मैरिड के अंदर खरीदने के लिए इसमें बाकी सारी नादिया क्या है पूरी पार्टी की ये कब से चोरी है साजिद? ए भाई साहब जरा एक मिनट इधर आएंगे। कब से आप ये हाल जी कब से हालत है? नहीं ये भी आज आज ही हुआ है ना, उन्हें पता